क्या आपने कभी ऐसा घाटी देखा है जो पूरी तरह से एक फैंटेसी की तरह लगती हो? आइसलैंड का स्टुरलागिल कैन्यन एक छिपी हुई कृति है जिसे देखने के लिए आपको विश्वास करना पड़ेगा। पहले जोकेल नदी के नीचे छिपा हुआ था, यह शानदार घाटी अब ऊंचे बेसाल्ट कॉलम और एक जीवंत नीलहरे रंग की नदी का अद्भुत परिदृश्य प्रस्तुत करती है। अंधेरे कॉलम और चमकदार पानी के बीच की यह चौंकाने वाली विपरीतता एक अविस्मरणीय दृश्य बनाती है। चाहे आप एक प्रकृति प्रेमी हो, फोटोग्राफर हो या साहसिकता के शौकीन, स्टुरलागिल एक अनोखा और अविश्वसनीय अनुभव प्रदान करता है। Follow me or subscribe to my channel for more iconic places like this.